क्या आप एडिटिंग के लिए पीसी ढूंढ रहे हो तो वेलकम टू प्रेनिकॉम स्टोर। आज हमने 2 लाख की सिस्टम बिल की हुई है। स्पेसिफिकेशन की बात करो तो राइजन 7 9700 एक प्रोसेसर यूज किया हुआ है, मदरबोर्ड B850M फोर्स वाईफाई जो कि गीगाबाइट की तरफ से रहने वाला है, 32 GB की रैम जो कि कोर्सर की हमने यूज की हुई है, 2 TB NVMe जो कि WD की ब्लैक SN7100 रहने वाली है, ग्राफिकल जो कि हमने गीगाबाइट का 5070 12 GB के साथ रहने वाला है, और हमने LE360 जो कि डिपकुल की तरफ से लेने वाला लिक्विड फैन यूज किया हुआ है। 850 वाट का हमने पावर सप्लाई जो कि गीगाबाइट की तरफ से रहने वाला, और हमने 7 पंखे वाली ZX7 कैबिनेट यूज की हुई है जो कि सर्कल की तरफ से रहने वाला। अगर किसी भी फ्रेंड को इस टाइप की सिस्टम बिल्ड करनी है तो आज हमारा कॉन्टेक्ट कर सकते हैं।